तो आज हमारी साइड पे छा गए हैं काले बादल, मेरे जैसी, इसके जैसे। ये चल रही साइड और यहाँ पे चारों तरफ कोहरा ही कोहरा और ये आसमान की ऊंचाइयों में। इधर साइड धूप है गाइस, देख सकते हो, आधे में धूप आधे में बादल। और ये है अपना काम ट्रैक्टर।